हेलो फ्रेंड्स, राज टेक्निकल टेक में आपका स्वागत है और मैं इसी से रिलेटेड वीडियो अपलोड करता रहता हूं। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि कैसेट एसी चलते वक्त अगर आवाज़ करती है तो हम उसे कैसे शॉर्ट आउट करेंगे। तो ये कैसेट एसी जब चलती है तो खटखट खटखट आवाज़ करती है। तो हम इसे खोलेंगे और अच्छे से देखेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा। आप देख सकते हैं हमने इसे खोल दिया है पूरा। और ये जो मोटर है, मोटर के बगल में आप देख सकते हैं मोटर का वायर जा रही है। तो ये हमने इसे अच्छे से टेप कर दिया है और इसमें टाई भी मार दिया है ताकि ये अब दोबारा नीचे की ओर ना आए। तो जो भी टेक्नीशियन 7 दिन पहले लगाए ये मोटर चेंज किए थे तो इसका लॉक लगाना भूल गए होंगे, जिस कारण लटका हुआ था और ब्लोअर से टच करता था और आती थी। ठीक है, तो हमने तो ब्लोअर खोल दिया है और खोल कर और टाई भी मार दिया है, अच्छे से टेपिंग कर दिया है। और ये ब्लोअर हम लोग अब लगाने वाले हैं। और फ्रेंड्स, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि हम लोग चेक करने वाले हैं। प्रॉब्लम नहीं हुआ है वो भी हम देखेंगे, चलाकर चेक करेंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ब्लोअर हमने लगा दिया है। ब्लोअर फ्रेंड्स जब भी लगाएं तो मोटर का शाफ्ट और ब्लोअर का लॉक अच्छे से मिला लें, उसके बाद ही लगाएं। नहीं तो आपको दिक्कत होगी लगाने में। जब भी ब्लोअर लगाएं तो आप अच्छे से लॉक को मिलाकर ही लगाएं। और देख सकते हैं इसका नट जो है हमने लगा दिया है और टी रिंच या फिर आप स्लाइ रिंच की मदद से इसे अच्छे से टाइट कर दीजिए। फ्रेंड्स, अगर कैसेट एसी से रिलेटेड वीडियो आपको देखना है या कोई भी आपको दिक्कत होती हो, कंप्लेन में दिक्कत होती हो या इंस्टॉलेशन में दिक्कत होती हो, तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं। आपके कमेंट के हिसाब से ही मैं वीडियो अपलोड करूँगा। तो आप देख सकते हैं हमने इसका जो है वायरिंग का जो पैनल है वो हमने लगा दिया है। सारा कुछ इंस्टॉल हो गया है और ब्लोअर भी अच्छे से वर्क कर रहा है, आप देख सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो कैसा लगा आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। फ्रेंड्स, थैंक्स फॉर वॉच।